बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। ये डॉलिस का फ्रिज है। ऊपर तो कूलिंग बिल्कुल सही कर है और नीचे वाली देखिए बिल्कुल कूलिंग है भी नहीं इसके अंदर। बिल्कुल प्लेट के ऊपर पानी आ रहा है। बिल्कुल कहीं से हल्की सी भी कूलिंग बिल्कुल नहीं आ रही, ठंडक भी नहीं हो रही। और ऊपर वाले हिस्से है वो बिल्कुल ओके। मसला इसका यही आ रहा है, नीचे वाले कूलिंग नहीं है। अभी हम इसके पीछे से देख रहे हैं, इसके जितने भी इसके टाँके वगैरह जो हैं सब चेक कर लिया तो कहीं से ये लीक नज़र नहीं आ रहा, कहीं से भी ऑयल का निशान नहीं नज़र आता। जब कहीं से ये लीकेज होता है तो ऑयल का निशान नज़र आता है। अभी हमने करंट सार के जितने भी इसके जॉइंट लगे हुए हैं, पैप के टाँके लगे हुए हैं, कहीं से भी ऑयल महसूस नहीं हो रहा। तो गैस पीछे करंट सार में मट्टी भी बहुत है। ये देखिए, ये मट्टी की वजह भी हो सकती है। ये देखिए पूरे करंट सार में मट्टी भरी हुई है। और गेज लगा के देखा है, प्रेशर चेक करा है तो वो भी सही बता रहा है। देखिए ये 10 का प्रेशर बता रहा है, तो प्रेशर तो सही है इसका। अब मसला ये आ रहा है, इसका जो है वो कूलिंग नीचे नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कंडेंसर जो मिट्टी का भरा हुआ है इसको साफ़ करें, इसको पूरा झाड़ें। इस वजह से कंडेंसर की वजह से देखो, इसमें हमने इसको कपड़े धोने वाला जो ब्रश है उससे हमने इसको साफ़ कर लिया। इसको अच्छी तरीके से झाड़ के और साफ़ कर लें तो इंशाल्लाह आपका फ्रिज बिल्कुल सही हो जाएगा और नीचे कूलिंग करना शुरू कर देगा। क्योंकि कहीं से भी इसके जो टांका कहीं भी से भी लीक नहीं है। कहीं से लीक होता है या प्रेशर कम होता है, फिर तो गैस का मसला होता है। अब ये गैस भी सही बता रहा है, सब कुछ सही बता रहा है, तो कूलिंग नीचे नहीं कर रहा है। इसकी वजह ये है कि इसमें जो मट्टी है, मट्टी की वजह से कंडेंसर जो हवा क्रॉस होती नहीं और कंडेंसर जो है हीट अप करता है, इस वजह से कूलिंग नीचे नहीं आ रही। अभी हमने इसको साफ़ कर लिया, 10-15 मिनट देखते हैं, इंतज़ार करते हैं कि नीचे कूलिंग करता है या नहीं करता। कोई और वजह है। अभी हम तब 15 तो 20 मिनट में इंतज़ार कराए, उसके बाद हम ढक्कना खोल के देखते हैं कि नीचे कूलिंग आ रही है कि नहीं आ रही। ऊपर वाले खाने में तो देखो बिल्कुल बर्फ़ जम रही है, कूलिंग सही है। ऊपर वाला का तो मसला है ही नहीं। मसला इसका ये है कि नीचे से कूलिंग नहीं आ रही। अब यही चेक करना है कि नीचे कूलिंग क्यों नहीं आ रही। अब देखो 15 तो 20 मिनट हमने इंतज़ार किया है, पीछे कंडेंसर इसका झाड़ा है, मट्टी वगैरह साफ़ करी है, तो इसने नीचे कूलिंग करना शुरू कर दी। अब इसका मसला और ज़्यादा मसला नहीं था, ये मसला आप खुद भी कर सकते हैं। पीछे कंडेंसर जो है इसको झाड़ लिया करें। कभी आप देखो कंडेंसर पे पूरी मट्टी है, साफ़ कर लें तो इंशाल्लाह आपका फ्रिज सही चलेगा। अब देखो इसमें कुछ भी नहीं करना, गैस डाला है, वही 10 का प्रेशर जो चल रहा है उसका वही चल रहा है, इसके अंदर कूलिंग करना शुरू कर दी। ये काम खुद आप घर पे भी कर सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा मसला नहीं। फ्रिज का जो प्लग है वो बाहर निकाल दें, उसके बाद आप पीछे से इसको साफ़ कर लें तो इंशाल्लाह आपका फ्रिज सही चलेगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाला बटन भी दबा दें, लाइक भी कर दें। अल्लाह हाफिज़।